एक घने जंगल में एक कौवा और एक तोता रहते थे। तोता अपनी खूबसूरत आवाज और रंगीन परों पर बहुत फख्र करता था, जबकि वो कौवे का मजाक उड़ाता था। एक दिन जंगल में तेज आंधी आई। तोता घबरा गया और रास्ता भूल गया। कौवा फौरन इसके पास पहुंचा और इसे महफूज जगह तक ले गया। तोते को अपनी गलती का एहसास हुआ। इसने कौवे से माफी मांगी और कहा, असल खूबसूरती रंगों में नहीं बल्कि अच्छे दिल में होती है। सबक, किसी की शक्ल या रंग देखकर इसे कमतर नहीं समझना चाहिए। असल अहमियत अच्छे किरदार की होती है।